अमेज़न जंगल में ऐसा क्या है जहां लोग जाने से भी डरते हैं? ये रेन फॉरेस्ट साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट के 40% भाग को कवर करते हुए टोटल 9 कंट्रीज में फैला हुआ है। यहाँ हर तीसरे दिन एक नई स्पीसीज की डिस्कवरी होती है और इसमें कई टाइप्स के डेंजरस एनिमल्स के साथ 35 लाख स्पीसीज इंसेक्ट्स की पाई जाती है। यहाँ पेड़ पौधे अधिक घने होने के कारण केवल 1% सनलाइट ही इसके सरफेस तक पहुँच पाती है और इसकी विशाल बायोडाइवर्सिटी का अंदाजा तो आप इस बात से ही लगा सकते हो कि यहाँ 390 बिलियन टाइप के पेड़ पाए जाते हैं, जो कि हमारी गैलेक्सी में मौजूद स्टार्स की कंपैरिजन में 4 गुना है। और इस टाइम हम जो सांस ले रहे हैं उसका 20% ऑक्सीजन इसी रेन फॉरेस्ट से आता है। इसीलिए इसको द लंग्स ऑफ द अर्थ कहा जाता है। और ऐसे ही रहस्य जानने के लिए हमें फॉलो करें।